हमारी आंखें कितने मेगापिक्सल के होते हैं? इंडियन ट्रक का बीच वाला टायर उठा हुआ होता है, ऐसा क्यों? मुकेश अंबानी 1 मिनट में कितना पैसा इनकम करते हैं? जानने के लिए इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना। इंडियन ट्रक में बीच वाला टायर उठा हुआ होता है, ऐसा इसलिए होता है क्योंकि बीच वाला टायर ड्राइवर ऊपर नीचे कर सकता है। जब ट्रक में लोड कम होता है तब टायर ऊपर होता है, जब लोड ज्यादा होता है तब टायर नीचे होता है। मोबाइल फोन के मेगापिक्सल के बारे में तो सुना ही होगा, लेकिन क्या आपको पता है हमारी आंखें कितने मेगापिक्सल के हैं? हमारी आंखें 576 मेगापिक्सल का होता है। मुकेश अंबानी को तो हर कोई जानता है क्योंकि वो इतने अमीर जो है। लेकिन क्या आपको पता है मुकेश अंबानी 1 मिनट में कितना पैसा इनकम करते हैं? उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो। मुकेश अंबानी 1 मिनट में 1.5 करोड़ रुपीस इनकम करते हैं।